वाह क्या मौसम हो रहा है, ये ठंडी हवाएं, ये काले बादल, मानो कुदरत मेरे से कुछ कह रही हो। पार्थ अबे ओए, शकल से पार्थ नहीं, पूरे पूरे चूतिए लग रहे हो। चलो जल्दी जल्दी धान गाड़ो। भाई भी ऊपर देख, बिजली कड़क रही है, कहीं बिजली मेरे ऊपर गिर गई तो? नहीं नहीं, मैं नहीं गाड़ूंगा धान। बिजली गिरे या ना गिरे, लेकिन बारिश आने से पहले ये धान गाड़ने चाहिए, नहीं तो पापा की चप्पल जरूर गिरेगी। चलो जल्दी जल्दी धान गाड़ो। बापू किसान है, सब पे अलग छोरी अपनी पहचान है, सर वाले देखे होगे छोरे तूने सारे। अरे मैया रे।